अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए। आओ आओ छोटी आओ मोटियों आओ आओ सभी आओ सभी आओ आओ। असुराज की जय। असुराज की जय। तुम सब सुखी रहो सब सुखी रहो। बोलो आई खोड़ियार की जय। आई खोड़ियार की जय। आई खोड़ियार की जय। बंद करो बंद करो बंद करो। ये किसकी जय जयकार कर रही हो? देखते नहीं हो ये तुम्हारे बाप असुराज की धुनी है? अरे पैर पड़ो और नारियल तोड़ो, इसी से तुम सबका उद्धार होगा। जय खोड़ियार जय खोड़ियार, इसे कुछ नहीं मिलेगा। माँ खोड़ियार की जय जयकार तो आज नौ खंड में गूंज रही है। हे सुनो सुनो सभी सुनो, ये दो बित्ते की लड़की बड़ों की मर्यादा भी नहीं रखती। बेटी असुरराज के पैर पड़ो नारियल तोड़ो, अपना देव तो बेटी असुरराज। हाँ यही बात तो ये नहीं समझ रही। मेरे लिए तो माँ खोड़ियार ही है, कोई भी पागल पापी पूरा जगत असुरराज की जय बोले तो भी मेरे मन में तो माँ ही माँ। देख लेना ये लड़की पूरे गाँव को बर्बाद कर देगी। अरे कोई इसे समझाओ। रहने दो बेटी, बड़ों के सामने ऐसे बात नहीं करते। पूरा का पूरा गांव असुरराज को पूछता है, भूल जा खोड़ियार का नाम। मेरे लिए मेरा सर ना रहे कोई बात नहीं, पर जीते जी माँ खोड़ियार का नाम कभी नहीं भूलूंगी। अरे मान जा लड़की मान जा, और ये तेरी खोड़ियार की चुनरी है ना, इसे इस धुनी में डाल दे, नहीं तो तुझसे शादी करने वाले का सर इस धुली में जल जाएगा और तेरा हाथ पकड़ने के लिए कोई नहीं आएगा। हाथ पकड़ने की बात कर रहे हो? अरे वो तो मेरे भाग्य में माँ खोड़ियार के हाथों ही लिखा है। देख लो मेरे माथे अखंड सौभाग्य का सिंदूर। ये सिंदूर तो असुरराज के हाथ से भस्म हो जाएगा और तेरे विधवा होने की नौबत आ जाएगी और तुझसे शादी करने वाले की तो चिता यहाँ पर जल जाएगी। उस सूरज के सामने जैसे किसी का हाथ नहीं जलता। माँ खोड़ियार को साक्षी रख के मैं वचन देता हूँ कि मैं तेरा हाथ थामूंगा। पधारो पधारो पुजारी जी। अरे पधारो तो ठीक है मूर्ख, पर सुन ले, तेरा बेटा है ना वो खोड़ियार की भक्तनी के साथ मिल गया है और खोड़ियार का भक्त बन गया है। ऐसा नहीं हो सकता बाबा, हम तो असुरराज के भक्त हैं। नहीं हो सकता कैसे, मैं अपनी आँखों से देख के आ रहा हूँ। तेरे बेटे ने उस लड़की को शादी का वचन दिया है और उससे शादी करने वाला है। अगर उसकी शादी हुई ना तो शादी के गीत के पहले मातम मनाना पड़ेगा। मातम ऐसा नहीं होगा बाबा, हमको तो असुरराज का आसरा है। मैं अपने बेटे की शादी कहीं और करूँगी। तो ठीक, बाकी सामने असुरराज है, हाँ समय रहते समझ जाओ। ये मेरा गोबरा असुरराज के प्रताप से ही हुआ है, उसके गले में ना मंत्र का निशान है, इससे तो यमराज भी दूर भागेगा। अरे दीदी देख आ रही है खोड़ियार की भक्तिन। तो मुझे कोई इसकी माँ से डर थोड़ी लगता है। सच कहा बहन, खोड़ियार तो माँ है, माँ से कोई डरता है? राक्षस से लगता है। अरे खोड़ियार की बच्ची, तूने मेरे असुरराज को राक्षस कहा? अरे छोड़ ना उसकी बात को। नहीं नहीं ये अपने आप को समझती क्या है? अरे मेरा बेटा पानी में गिर गया, कोई बचाओ बचाओ मेरे बेटे को, मेरे बेटे को बचाओ कोई। हे असुर महाराज, हमें तो आपका ही सहारा है, मेरे बेटे को बचा लो, बचाओ मेरे बेटे को, बचाओ बचाओ मेरे बेटे को। हे माँ खोड़िया, इसके अवगुण को मत देखना, तुम तो माँ हो, इसके बेटे को बचा लो माँ। हे खोड़िया, हे जोग माया। बोलो बहन, माँ खोड़ियार की जय। माँ खोड़ियार की जय। आ गए बेटे? हाँ माँ। तेरे माथे पर कुमकुम लगा के सगाई की चुंदरी उड़ाने जा रही हूँ। सगाई की?
किसकी सगाई की चुनरी माँ? तेरे सगाई की बेटा। माँ, मेरी सगाई की चुनरी तो मानगढ़ने जाएगी। मानगढ़ जाएगी? हाँ माँ, असुरराज के भक्तों के सामने जिसने माँ खुड़ियार की जय बुलाई है। असुरराज के साथ दुश्मनी हमको महंगी पड़ेगी बेटा, और मेरा तो तू चांद जैसा एक लौता बेटा है। माँ, माँ खुड़ियार पर विश्वास रखो माँ, तुमने तो मुझे जन्म दिया है, पर जीवन, जीवन तो माँ खुड़ियार के हाथ में है। लो प्रसाद लो, छोटी लो मोटी लो, प्रसाद लो प्रसाद लो, लो प्रसाद लो, सद्बुद्धि आएगी, ये धुनी का प्रसाद है। ये प्रसाद लूंगी तो बुद्धि भ्रष्ट हो जाएगी। तेरी ऐसी हिम्मत दाता के ऊपर प्रसाद मारती है? हाँ, अब मैं तुझे माँ खोड़ियार का प्रसाद खिला के ही रहूंगी। तेरी बेटी ये छोकरी माता फोड़ने वाली लगती है, इसके माथे पर माँ खोड़ियार का भूत लगता है, इसका रास्ता निकालना ही पड़ेगा। हे माँ, मैं श्रद्धा से तेरी भक्ति करते आ रही हूँ। मेरे मन में ख्याल आया है कि यहाँ असुर की धुनी के सामने आपका मंदिर बने, तेरी मूर्ति की स्थापना हो। मेरे पास सिर्फ श्रद्धा की शक्ति के सिवा कुछ नहीं है, बाकी इच्छा पूरी करना तेरे हाथ में है, पूरी करना माँ। तुम्हारी इच्छा जरूर पूरी होगी, मंदिर वहीं बनेगा, मैं भी तुम्हारे शुभ कार्य में साथ दूंगा। उस दिन तुम्हें वचन दिया था, ये देखो ये शादी की चुनरी लेके आया हूँ, जगत देखे ऐसे स्वीकारो, अपनी शादी की साक्षी तो माँ खुड़ियार है। चुनरी के साथ आए हो तो आप ही उड़ा दो ना। रुक जाओ, कहाँ जा रहे हो? अरे इस महल का दरवाजा खुलवाओ, हमें माँ खुड़ियार के स्थान में चुनरी चढ़ानी है। माँ खुड़ियार के स्थान में चुनरी ओढ़ानी है? तुम्हें पता नहीं है कि मानगढ़ में असुरराज का मान होता है, पूजा होती है तो असुरराज की, देवी की नहीं। जाओ भाग जाओ, दरवाजा नहीं खुलेगा, जाओ। रुक जाओ, तुम्हें माँ की पूजा करनी है ना? माँ तो बड़ी कृपालु है, वो जरूर तुम्हारी इच्छा पूरी करेगी। हे जोग माया, अब तो आकाश के गुंबद से उतरो माँ, देवदानों को मानों को दिखा दो तो ही असुरराज की आंखें खुलेगी और काल के ऊपर बंधा द्वार खुलेगा।